हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे, खुशहाल होंगे। एंड वेलकम टू माय अनदर न्यू ब्लॉग। और आज का ब्लॉग जो बनने जा रहा है वो बनने जा रहा है छतबीर जू के ऊपर, जो कि है जीरकपुर में है और इसको महिंद्रा चौधरी जियोलॉजिकल पार्क के भी नाम से जाना जाता है। तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो के एंड तक, ताकि मैं दिखा सकूँ इस पार्क में आपको क्या क्या यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो चलिए, यहाँ पे आपको काफ़ी सारी चीज़ें मिलेगी देखने के लिए, जैसे मंकी, एलिफेंट, वाइट टाइगर, क्रोकोडाइल, पैरेट्स, लॉयन, सफारी, डायनासोर पार्क, चिड़ियाघर। तो आए और यहाँ पे एंजॉय करें आप। जू पार्क का एंट्री गेट, यहाँ से आपकी एंट्री होती है। यहाँ पे अगर आप कैमरा साथ लाते हो तो 150 रुपीज़ उसके एक्स्ट्रा चार्जेस होते हैं और 100 रुपीज़ आपकी टिकट होती है। यहाँ पे गाड़ी आपको मिलेगी, आपको इसका चार्ज 60 रुपीज़ होता है। तो आप देख सकते हैं बाहर साइड पे मक्खियों का है, लास्ट पॉइंट है, लास्ट में देखते हैं, देख सकते हैं। क्या क्या होता है यहाँ पे देखने के लिए? अगर टाइगर आएगा जी, फर्स्ट वन टाइगर है, वाइट टाइगर, मनोर टाइगर, उसके बाद हिप्पो, एलिफेंट, ओके, हाइना, इंडियन वॉक, काफ़ी है अलग अलग। टाइगर है। यहाँ पे आपको टाइगर देखने को मिलेगा। जब आप यहाँ पे आते हो तो आपको गाड़ी की टिकट लेनी पड़ती है। जैसे जैसे आप पार्क देखते रहोगे आपके साथ गाड़ियाँ चलती रहती है, आप उसमें बैठ सकते हो।
अभी मैंने टाइगर आपको दिखाया। और एक टाइगर आपको दिखाते हैं। ये आप देख सकते हैं टाइगर। ये आप देख सकते हैं टाइगर। आपको यहाँ काफ़ी खूबसूरत चीज़ें मिलेगी देखने को। पार्क मिलेगा, काफ़ी अच्छा मेंटेन किया होता है। पानी का ही प्राणी है। जब भैंस ना फॉरेस्ट ही फॉरेस्ट मिलेगा आपको देखने को। चारों साइड काफ़ी अच्छे पेड़, ये देख सकते हैं आप, काफ़ी अच्छे नेचर का लुक देखने को मिलेगा। ये डायनासोर पार्क जो आगे आने वाला है। यहाँ पे आपको एलिफेंट मिलेगा, क्या देख सकते हैं। यहाँ देख सकते हो एलिफेंट। नेचर का काफ़ी अच्छा लुक आपको मिलेगा यहाँ देखने के लिए। काफ़ी
काफ़ी अच्छा नेचर है, काफ़ी अच्छा डेकोरेट किया है यहाँ पे, तो आप इस चीज़ का इंजॉय कर सकते हैं यहाँ पे नेचर का। और अगर आप यहाँ आते हो तो एटलीस्ट 3-4 आवर्स के लिए आप आइए, क्योंकि काफ़ी चीज़ें हैं यहाँ पे जो देखने को मिलती है। तो आप आराम से यहाँ पे आइए और जो भी चीज़ आपको यहाँ देखने को मिलती है वो आप आराम से देख के जा सकते हैं। ये देख सकते हैं ज़्यादा Indian wolf. यहाँ पे आप अगर स्नैक्स भी खाना चाहते हैं तो बीच में फूड पॉइंट भी मिलेगा।
आगे पीछे निकल जाना।
सो मच फॉर वॉचिंग माई ब्लॉग। आप लोगों को मेरा ब्लॉग कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एंड मिलते हैं नए ब्लॉग में नए प्लेस के साथ। बाय बाय, टेक केयर।